जी सो सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, बट फर्स्टली वी हैव टू सी के व्हाट इज सीमेंट। आई होप एवरीवन नोज व्हाट सीमेंट इज। इट्स अ वेरी कॉमनली यूज्ड मटेरियल इन द कंस्ट्रक्शन साइट और इन द कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। सो सीमेंट बेसिकली एज पर डेफिनेशन इज ऑब्टेन्ड अ मटेरियल व्हिच इज ऑब्टेन्ड बाय द कैल्सिनेशन ऑफ कैल्केरियस एंड एग्रीलेशियस मटीरियल्स। नो कैल्केरियस मटीरियल इज अ मटीरियल विच कंटेन्स लाइम, कैल्शियम ऑक्साइड, एंड एग्रीलेशियस मटीरियल इज एनी मटीरियल विच कंटेन्स सिलिका, SiO2 की फॉर्म। एंड कैल्सिलेशन इज ए हाई टेम्परेचर हीटिंग इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। सो वेन वी हीट a mixture of a substance which contains lime as well as silica, or even both substance can be separate. So if we heat this mixture at a very high temperature in absence of air, so the material or the product which we get is termed as cement. So there is a society, you can say, American Society for Testing and Materials. They have their own definition, and usually these ASTM, this society defines the standards for testing and for materials, and they are followed as such in most of the world, in most of the countries. So as per their definition, cement is a product obtained by pulverizing clinkers to which no addition has been made except water. So the material which we obtain after calcination, usually it is in the form of balls, very large balls. So those large balls are termed as clinkers. And when we reduce the size of clinkers to a very fine fine size, like a powder material, so as per ASTM, that powder material is cement, and nothing has been added to this this product, which is powder cement, except water. So cement basically एक ऐसा material होगा जो एक calcareous और argillaceous rocks को जब हम mix कर लेंगे और इस mixture को high temperature में in absence of oxygen heat करेंगे तो जो product हमें मिलता है उसको हम cement कहते हैं। और जिस शेप में ये सीमेंट मिलता है वो क्लिंकर्स हैं, यानी कि एक बॉल्स की साइज में, जो इस तरह टेनिस बॉल्स होते हैं उस साइज के का ये मटेरियल होता है। तो एज पर एसटीएम क्लिंकर्स को जब हम पुलवेराइज करते हैं, यानी कि इसका साइज बहुत ज़्यादा स्मॉल करते हैं, तो वो जो पाउडर होता है उसको सीमेंट कहते हैं, और इसमें वाटर के अलावा और कोई एडिशन नहीं होता। देन कम्स द कंपोजिशन ऑफ द सीमेंट। सो बेसिकली सीमेंट इज ए मिक्सचर ऑफ सिलिकेट्स, एलुमिनेट्स विद सम अमाउंट ऑफ मैग्नीशियम ऑक्साइड एंड जिप्सम। अ टिपिकल कंपोजिशन ऑफ सीमेंट इज प्रेजेंटेड हियर, एंड बाय परसेंटेज वैल्यू यू कैन सी द मैक्सिमम रिक्वायर्ड कंटेंट ऑफ सीमेंट इज दिस ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। After that we need dicalcium silicate, and then we can have some other oxides or oxides mixtures in very low amounts. The next major thing is gypsum, and why we want to have gypsum in cement, it will come in the coming slide. When it comes to oxides, so cement will have calcium oxide, silica oxide, aluminium oxide, iron, magnesium and different alkalis. These are basically compounds in terms of compound the composition, and this is in terms of oxide the composition. Color, usually the cement color is gray, and it is because of the ferric ion present in cement. But you might have seen a white cement jo tiling mein basically use karte hain finish ke liye. So if we convert Fe3 plus to Fe2 plus, the gray color of the cement is lost because of this oxidation. As a result we have white cement. Raw materials required for सीमेंट, यूजली जो ग्रे कलर सीमेंट होता है इट इज टर्म्ड एज OPC, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट। सो फॉर OPC प्रोडक्शन वी रिक्वायर थ्री रॉ मटीरियल्स, लाइमस्टोन, क्ले एंड जिप्सम। सो लाइमस्टोन विल ऑन कैल्सिनेशन विल गिव अस कैल्शियम ऑक्साइड, एंड इट इज द मेजर कंपोनेंट ऑफ द सीमेंट।
And then there are two types of limestone reserves. One is high lying, the other one is low lying. So high lying is that limestone which on calcination will provide us more than 90% pure calcium oxide. And low lying will provide us calcium oxide whose purity will be less than 90%. तो ऑब्वियसली जब आप रॉ मटेरियल एक ऐसा यूज़ करते हैं जिसमें प्योरिटी यहाँ ज़्यादा होती है, सो यू रिक्वायर लेस प्री ट्रीटमेंट प्रोसेस फॉर दैट रॉ मटेरियल. एज ए रिजल्ट द कॉस्ट ऑफ द प्रोसेस रिड्यूसेस. जो हाई लाइन चूँकि हमें 90% प्योर कैल्शियम ऑक्साइड देगा ऑन कैल्सिनेशन, तो इसका मतलब है इसमें इम्प्योरिटी कम होगी. जब इम्प्योरिटी कम होगी तो फिर हमें रॉ मटेरियल को या प्रोडक्ट को ट्रीट कम करना पड़ेगा, और एज ए रिजल्ट फिर जो उसके ट्रीटमेंट पे कॉस्ट स्पेंड हो रही है वो कम होती जाएगी. एंड इफ़ वी यूज़ अ मटेरियल विच हैज़ लोअर प्योरिटी देन वी हैव टू स्पेंड मनी ऑन इट्स ट्रीटमेंट बिफोर प्रोसेस और आफ्टर प्रोसेस. हम लो प्योरिटी का मटेरियल परचेज करके परचेजिंग वाला खर्चा तो बचा सकते हैं, बट ट्रीटमेंट में फिर हमें स्पेंड करनी पड़ेगी, इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि प्रोडक्ट अगर इम्प्योर सेल करेंगे तो वो मार्केट में अपनी कभी भी पोजीशन नहीं ले पाएगा. क्ले जी, क्ले यूजली हैज़ जी सिलिका एंड एलुमिनियम ऑक्साइड एंड द क्ले विच इज़ फाउंड वेरी क्लोज टू माइंस ऑफ लाइमस्टोन. दे हैव वेरी गुड क्वालिटी, मीन्स दे हैव हाई कंटेंट ऑफ सिलिका एंड एलुमिनियम ऑक्साइड. द रिक्वायरमेंट ऑफ दिस क्ले के जी इट शुड हैव हाई सिलिका कंटेंट्स, लो कंटेंट्स ऑफ एलुमिनियम ऑक्साइड एंड लो कंटेंट्स ऑफ अल्कली. एलुमिनियम यूजुअली फॉर्म्स अ कंपाउंड विच रिड्यूसेस द ऑपरेशन ऑफ सीमेंट इन लेटर स्लाइड वी विल सी. एंड अल्कली इज बेसिकली डैमेज द रिएक्टर इन विच सीमेंट इज फॉर्म्ड, सो दैट्स व्हाई वी रिक्वायर लोअर अमाउंट ऑफ एलुमिनियम ऑक्साइड एंड अल्कलीज एंड वी वॉन्ट हाई अमाउंट ऑफ सिलिका because it will react with calcium oxide and it will form cement. If we have a clay which does not has which does not have the required composition or required qualities, then we have to treat the clay. For example, the silica content in it is very low and aluminium content or alkali contents are very high. So in that case we have to treat the clay and we have to reduce the concentration of aluminium oxide and alkalis in the clay. As a result, silica oxide concentration will increase. So that treatment of clay process is usually known as beneficiation of clay. If the clay does not have the required specification, then we have to treat it, and that treatment process is beneficiation of clay. तो क्ले जो है जी यूजली उसकी तीन रिक्वायरमेंट्स हैं प्रोसेस में. एक तो उसमें सिलिका कंटेंट हाई होना चाहिए, एलुमिनियम और अल्कली कंटेंट लो होने चाहिए. अगर ये दोनों कंटेंट ज़्यादा हैं और सिलिका कंटेंट कम है तो हमें फिर क्ले को ट्रीट करना पड़ेगा ताकि सिलिका कंटेंट ज़्यादा हो और एलुमिनियम और अल्कली कंटेंट्स कम हो सके. उस ट्रीटमेंट सेक्शन को हम प्रोसेस को बेनिफिशिएशन ऑफ क्ले कहते हैं. अल्कलीज और एलुमिना जो है ऑक्साइड जो है ये बेसिकली एक पार्ट प्ले करता है सीमेंट की जो कि अगली स्लाइड में आप देखेंगे सीमेंट के ऑपरेशन को डिस्टर्ब करता है, और अल्कली जो है वो उस रिएक्टर को डैमेज करती है जिसमें सीमेंट बनता है. सो दैट्स व्हाई वी रिक्वायर्ड लो अमाउंट्स ऑफ दीज टू इन क्ले एंड हाई अमाउंट ऑफ सिलिका. जिप्सम जी, सो आई होप मोस्ट ऑफ यू हैव सीन के the preparing procedure of that cement mixture. Okay ji, I hope most of you have seen the process of preparing the mixture of cement with sand and concrete before applying it on the walls or on the structure. So what we do KG, we add water into the mixture of cement, jo plastering process hai na, finishing of the walls उसमें जब करते हैं. सो इफ यू डायरेक्टली एड वाटर इन टू दिस सीमेंट, सीमेंट विच डज नॉट हैव जिप्सम इन इट, ठीक है, इफ यू डायरेक्टली एड वाटर इन टू दिस सीमेंट, इट इज नॉट प्रॉपरली मिक्सड, एंड इफ इट नॉट प्रॉपरली मिक्सड द ट्राई कैल्शियम एलुमिनेट पार्ट ऑफ द सीमेंट विल अब्सॉर्ब वाटर एंड इट रैपिडली हार्डन्स. दिस थिंग, दिस प्रोसेस या दिस फिनोमेना इज नोन एज फ्लैट सेटिंग. अगर सीमेंट जिसमें जिप्सम नहीं है अभी,
इफ़ यू ऐड वाटर इन टू इट तो, और उसको प्रॉपरली मिक्स ना करें, तो ये जो ट्राई कैल्शियम एलुमिनेट है वो वाटर को पिक करेगा, दिस वन ट्राई कैल्शियम एलुमिनेट वो वाटर को पिक करेगा एंड एज ए रिजल्ट इट विल गेट हार्डन. मीन्स के वी माइट नॉट हैव द टाइम टू अप्लाई दिस सीमेंट ऑन टू दी वॉल्स और ऑन टू दिस स्ट्रक्चर बिकॉज इट विल रैपिडली हार्डन. हमें शायद इस नेचर की वजह से, फ्लैश सेटिंग फिनोमेना की वजह से इतना टाइम ही ना मिले कि हम सीमेंट को दीवारों पे लगा सकें और वो दीवारों पे लगाने से पहले समझ ही हार्ड हो जाए. एज ए रिजल्ट दी जो जिप्सम की एप्लीकेशन है वी विल नेवर अचीव दैट एंड वी नीड टू एड्रेस दिस फ्लैश सेटिंग इशू. सो टू अवॉइड सॉरी टू डिले द हार्डनिंग ऑफ सीमेंट बाई द एडिशन ऑफ वाटर वी एड जिप्सम कैल्शियम सल्फेट इन टू द सीमेंट. नाउ कैल्शियम सल्फेट बेसिकली हेल्प्स अस बाई डिलेइंग द हार्डनिंग, बाई इंक्रीजिंग द हार्डनिंग टाइम ऑफ द सीमेंट एंड एज ए रिजल्ट वी कैन अप्लाई सीमेंट मिक्सचर ऑन द वॉल्स वेरी इजिली एंड आफ्टर द एप्लीकेशन ऑफ सीमेंट ऑन द वॉल्स इट गेट हार्डन्स. तो उस फ्लैश सेटिंग को अवॉइड करने के लिए, हार्डनिंग टाइम को इंक्रीज करने के लिए हम सीमेंट में जिप्सम ऐड कर देते हैं. सो जिप्सम क्या करता है, सीमेंट के हार्ड होने को डिले करता है, इनके हमें टाइम ज़्यादा देता है. जब हमें टाइम ज़्यादा मिलता है तो इसका मतलब है हम मिक्सचर बनाएंगे और जब तक हम उसको किसी स्ट्रक्चर पे, किसी वॉल पे अप्लाई करेंगे तो वो तब तक हार्ड नहीं होगा. जाहिर बात है अगर वो मिक्सचर सॉफ्ट होगा तो उसको अप्लाई करना आसान होगा, उसको फिनिश करना आसान होगा. अगर वो हार्ड हो जाएगा तो फिर उसको कुछ शेप देना, स्मूथ करना मुश्किल होता जाएगा. सो जिप्सम इसीलिए ऐड करते हैं, वो इस प्रोसेस को रिटार्ड करता है, वो डिले करता है हार्डनिंग को, ताकि हम इससे क्या होता है कि हम उसको इजीली अप्लाई कर सकें. ओके जी, एज वी सी के वी नीड और वी यूज़ अ प्रोसेस ऑफ कैल्सिनेशन टू फॉर्म और टू प्रोड्यूस सीमेंट. नो कैल्सिनेशन इज हीटिंग एट वेरी हाई टेम्परेचर इन एब्सेंस ऑफ एयर और ऑक्सीजन. सो फॉर सच हाई टेम्परेचर्स इन ए रिएक्टर वी रिक्वायर फ्यूल. द फ्यूल विल बर्न, एज ए रिजल्ट वी विल हैव फ्लू गैसेस एट वेरी हाई टेम्परेचर, दे विल बी हैविंग वेरी हाई एनर्जी एंड वी विल ट्रांसफर द एनर्जी ऑफ दीज फ्लू गैसेस इन टू दी आर रिएक्टेंट्स विच विल देन हैव हाई टेम्परेचर एंड दे विल रिएक्ट एंड देन एज ए रिजल्ट वी विल हैव सीमेंट. सो इनिशियली यूज फ्यूल इन द सीमेंट इंडस्ट्री वॉज फर्नेस ऑयल, बट दिस ऑयल इज वेरी हैज़ वेरी हाई कॉस्ट. सो आफ्टर दैट आई एम टॉकिंग अबाउट द पाकिस्तान सिनेरियो. सो आफ्टर दैट दी वी हैव वी नो के वी फाउंड नेचुरल गैस इन पाकिस्तान, नेचुरल गैस रिजर्व. सो वी शिफ्टेड द सीमेंट इंडस्ट्री फ्रॉम फर्नेस ऑयल टूवर्ड्स द नेचुरल गैस. देन विद टाइम द रिजर्व ऑफ नेचुरल गैस डिप्लीटेड एंड द सीमेंट प्लांट्स नाउ हैव टू लुक फॉर अ न्यू फ्यूल. सो दे शिफ्टेड फ्रॉम नेचुरल गैस टूवर्ड्स कोल. वी ऑल नो दैट कोल इज़ अवेलेबल इन पाकिस्तान ऑल दो ऑफ वेरी ऑफ सम लो क्वालिटी, बट द इंडस्ट्री इज ऑल्सो इम्पोर्टिंग दिस कोल फ्रॉम द कंट्रीज लाइक चाइना एंड साउथ ऑफ अफ्रीका. वाई वी कैन नॉट यूज इंडिजिनस लोकल कोल, बिकॉज इट हैज़ वेरी हाई कॉन्टेंट ऑफ सल्फर एंड इफ योर फ्यूल हैज़ हाई कॉन्टेंट ऑफ सल्फर और नाइट्रोजन, सो दैट मीन्स इट्स फ्लू गैसेज विल हैव हाई कॉन्टेंट ऑफ सल्फर ऑक्साइड्स एंड नाइट्रोजन ऑक्साइड्स. नो सल्फर एंड नाइट्रोजन ऑक्साइड्स आर पोलूटेंट्स एंड इफ आर फ्लू गैस कंटेन्स दीज ऑक्साइड्स तो दैट मीन्स वी आर एडिंग पोलूशन और पोलूटेंट्स इन टू द इन्वायरमेंट एंड देन द इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसीज ऑफ और द इन्वायरमेंटल डिपार्टमेंट ऑफ द गवर्नमेंट इफ दे फाउंड आउट के वी आर सेंडिंग वेरी हाई कॉन्टेंट्स ऑफ दीज पोलूटेंट्स इन टू द इन्वायरमेंट देन ऑब्वियसली दे विल सील द प्लांट. वी डोंट वॉन्ट दैट. सो दैट्स वाई वी रिलाई मेनली ऑन द इम्पोर्टेड कोल. बट देन देर आर प्रोसेस अवेलेबल, सम आर अवेलेबल ऑन सम ऑफ द प्रोसेस इज द वर्क और रिसर्च इज स्टिल गोइंग ऑन एंड दे आर लुकिंग फॉर वेज के हाउ वी कैन इंक्रीज द प्योरिटी लेवल ऑफ कोल, ऑफ द लोकल कोल, और इफ वी हैव टू यूज दिस लो क्वालिटी कोल देन हाउ वी कैन कैप्चर दीज ऑक्साइड्स बिफोर सेंडिंग द फ्लू गैस इन टू द एनवायरमेंट.
सो वो इन प्रोसेसेस पे वर्क कर रहे हैं, क्योंकि जो पोल्यूटेंट्स है उसको एज इट इज इन्वायरमेंट में नहीं भेज सकते, अदरवाइज जो इन्वायरमेंटल डिपार्टमेंट वाले होंगे वो आएंगे और प्लांट को सील कर देंगे जी कि आप पोल्यूशन फैला रहे हैं। सो फिर क्या है कि या तो कोल को ट्रीट करें बेनिफिशिएशन प्रोसेस से, या अगर ट्रीटमेंट नहीं हो सकता तो जब फ्लू गैस इन्वायरमेंट में एंटर होने लगी है उस पॉइंट में उसको ट्रीट इस तरह से करें कि इन पोल्यूटेंट्स को कैच कर लें और क्लीन फ्लू गैस इन्वायरमेंट में जाए। सो वर्क इज गोइंग ऑन देम एंड होपफुली एट सम पॉइंट वी विल बी यूजिंग लोकल कोल इन दी प्लांट। ओके जी, द नेक्स्ट थिंग इज रॉ मटेरियल इज वाटर, बिकॉज देर आर टू प्रोसेस ऑफ फॉर्मिंग सीमेंट, वन इज ड्राई प्रोसेस, द नेक्स्ट वन इज द वेट प्रोसेस। सो वाटर इज यूज इन द वेट प्रोसेस एंड सिंस इट इज अ मेजर वन ऑफ द मेजर रिएक्टेंट्स और द मटेरियल यूज इन द प्रोसेस, सो वी नीड प्योर वाटर, इट शुड नॉट हैव एनी इम्प्योरिटी, एनी डिजॉल्व और अनडिजॉल्व और सस्पेंडेड सॉल्ट और सॉलिड्स इन इट। सो बिफोर यूजिंग वाटर इन द सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग वी हैव टू ट्रीट द वाटर एंड वी नीड टू गेट प्योर वाटर। ओके जी, देन कम्स द प्रोसेस फॉर ओपीसी मैन्युफैक्चरिंग, देर आर थ्री स्टेप्स जी। फर्स्ट इज द क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग ऑफ रॉ मटेरियल्स, दैट मीन्स रिड्यूसिंग द साइज ऑफ सॉलिड्स ऑफ द रॉ मटेरियल्स टू अ वेरी फाइन फाइनर साइज लाइक पाउडर लाइक मटीरियल। सो दैट इज बींग डन इन टू स्टेप्स, क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग। वाई वी आर नॉट रिड्यूसिंग द साइज इन वन स्टेप, बिकॉज इट विल इंक्रीज द साइज ऑफ द इक्विपमेंट इफ वी डू ऑल द जॉब इन वन इक्विपमेंट, एंड इट विल इंक्रीज द लोड ऑल्सो ऑन टू द इक्विपमेंट। तो हम दो स्टेप में क्यों रिड्यूस कर रहे हैं, क्योंकि अगर एक ही स्टेप में काम करेंगे तो एक तो इक्विपमेंट का साइज बड़ा हो जाएगा जब सारा मटेरियल एक ही इक्विपमेंट में जाएगा, और उसका जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो भी बड़ी हो जाएगी। तो दैट्स वाई वी डिवाइड दिस जॉब इन टू मल्टीपल साइज रिड्यूसिंग इक्विपमेंट्स एंड वी शिफ्ट द लोड्स, वी डिवाइड द लोड्स एंड एट द एंड वी विल हैव अ फाइनर सॉलिड। देन वी हैव टू मिक्स द रॉ मटेरियल्स टू हैव अ होमोजीनियस मैस, ऑब्वियसली वी विल मिक्स द ऑल द रॉ मटेरियल्स इन अ पर्टिकुलर रेशियो टू अचीव द डिजायर्ड कंपोजिशन ऑफ द सीमेंट विच आई ऑलरेडी शोड यू इन स्लाइड। देन वी हैव टू ट्रांसफर दिस होमोजीनियस मिक्सचर ऑफ रॉ मटीरियल इन टू द रिएक्टर, द रिएक्टर इज नोन एज रोटरी किल, एंड देन देयर वी हैव टू ट्रीट द मटीरियल, वी हैव टू हीट इट एट वेरी हाई टेम्परेचर, एज अ रिजल्ट वी विल हैव क्लिंकर्स। देन इन द लास्ट स्टेप वी हैव टू ग्राइंड द क्लिंकर्स एंड वी हैव टू मिक्स जिप्सम इन इट। सो आफ्टर दीज फोर स्टेप्स वी विल हैव सीमेंट। अच्छा, दिस इज विद रिस्पेक्ट टू द वेट प्रोसेस, द ग्राइंडिंग एंड क्रशिंग ऑफ द मटीरियल इन इन केस ऑफ वेट प्रोसेस इट इज परफॉर्म्ड इन प्रेजेंस ऑफ वाटर, एंड इन केस ऑफ ड्राई प्रोसेस एज देर विल बी नो वाटर सो क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग विल बी परफॉर्म इन एब्सेंस ऑफ वाटर। वेट प्रोसेस में वाटर की प्रेजेंस में होगा, एज अ रिजल्ट वी विल हैव स्लरी, अ थिक लिक्विड विच विल हैव 40% वाटर एंड 60% सॉलिड्स, ग्राइंडेड सॉलिड्स। देन इन केस ऑफ वेट प्रोसेस the crushed material is transferred to the reactor in presence of water, while in dry process the crushed material is transferred with the help of air. Okay ji, now before going into the main process let's see what are the differences between wet process and dry process. So as in wet process we will crushing and grinding the material in presence of water, which means the material will be soft, the material will be moist, wet. So for such kind of process we require soft material, only then their grinding will be easy. If we use hard material and there is water in it, water is also present, then the grinding action will be very difficult as there will be slipping, kyunki grinding ne impact se hona hai, humne usko todna hai, तो वो हार्ड मटेरियल होगा तो स्लिपरी बहुत ज़्यादा होगी। सो दैट्स वाई वी नीड सॉफ्ट मटेरियल इन वेट प्रोसेस टू अवॉइड स्लिपरी स्लिपिंग एक्शन, एंड एज अ रिजल्ट वी विल बी एबल टू ग्राइंड द मटेरियल इन वेट प्रोसेस।
In drive process, we need mainly hard material, but we can also use soft material. The crushed material is grounded in presence of water, while in case of dry process, the material is crushed in absence of water. Usually, the equipment used for grinding in wet process are the rotary ball mills, while in case of dry process, the equipment used are the roller mills. Both mills, that is in case of wet and in case of dry process, will provide us the desired size particles. Okay, the fuel consumption in wet process is high, and in case of dry process is low. Why? Because as we all know that cement is a solid product. It's a dried solid product. So, but initially we are adding water in the wet process. So that means we need to vaporize this water content from the cement as well. So since we want to vaporize this water, it means the fuel requirement or the fuel usage will increase in the process. And the water is not present in dry process, we do not have the problem of vaporizing it. So the fuel consumption will be low in dry process. Because dry process mein water hai, और सीमेंट एक सॉलिड ड्राई प्रोडक्ट ड्राई सॉलिड प्रोडक्ट है, तो फिर हमें इस वाटर को वेपोराइज करवाना पड़ता है जी. वाटर को वेपोराइज करवाते हैं, इसका मतलब है एक्स्ट्रा हीट चाहिए. एक्स्ट्रा हीट है तो फिर फ्यूल ज़्यादा यूज हो जाएगा, ड्राई प्रोसेस में फ्यूल ज़्यादा यूज नहीं होगा. एक्सपोजर टू हीट इज मोर इन इन केस ऑफ वेट प्रोसेस, एंड एक्सपोजर टू हीट इज लेस इन इन केस ऑफ ड्राई प्रोसेस. मीन्स द वेसल इन विच वी आर परफॉर्मिंग द रिएक्शन. In case of wet process, we have to provide heat for longer periods in the reactor in case of wet process. So as a result, because of long exposure of heat, the life of the reactor or the kiln will reduce. आपको पता है हीट, आप जितना जितना ज़्यादा किसी भी चीज़ को हीट करेंगे उसकी लाइफ उतनी कम होती जाएगी. तो चूंकि इसमें हीट ज़्यादा अवेलेबल है क्योंकि फ्यूल ज़्यादा यूज हो रहा है, तो उसकी लाइफ ऑपरेटिंग लाइफ कम हो जाएगी रिएक्टर की, किल की. वेट प्रोसेस में और ड्राई प्रोसेस में वो लाइफ, चूंकि हमने वाटर वेपराइज नहीं करना, हीट कम है, फ्यूल कम यूज़ हो रहा है, तो उसकी लाइफ ज़्यादा हो. द लेंथ ऑफ द रिएक्टर जी इन केस ऑफ वेट प्रोसेस इज फ्रॉम 300 to 400 फीट. इट कैन बी एज लॉन्ग एज 500 फीट. इन केस ऑफ वेट ड्राई प्रोसेस इट इज 150 फीट अप टू जी. It can be as long as 250 feet. So why the length of the reactor or rotary kiln is more in wet process in comparison to dry process? Because we are not only producing cement in wet process, but we are also vaporizing water. So to perform these two operations, to form cement and to vaporize water, we need to have more area. So as a result, the length of the reactor increases in this wet process, and since we don't need to remove water in dry process, the length is lesser. Chunke water ko remove karna hai aur sath sath cement bhi banana hai, to do operation ho jayenge fir wet process mein. So in dono jobs ko karne ke liye fir hame area zyada chahiye, isliye length zyada hogi. वेट प्रोसेस की किल की और ड्राई प्रोसेस की किल की लेंथ कम होगी. द कॉस्ट ऑफ इंसुलेशन इज हाई इन केस ऑफ वेट प्रोसेस बिकॉज दिस रिएक्टर इज एक्सपोज टू हीट फॉर लॉन्गर पीरियड्स ऑफ टाइम. सो वी वॉन्ट टू इंसुलेट इट, एंड द कॉस्ट ऑफ इंसुलेशन इन केस ऑफ ड्राई प्रोसेस ऑफ किल विल बी लो. वाई वी वॉन्ट टू इंसुलेट द किल? सो दैट वी कैन इंट्रैप मैक्सिमम अमाउंट ऑफ हीट विद इन द रिएक्टर, and we want to reduce its leakage or its loss into the environment. And since the exposure of heat is more in length in wet process, so obviously the cost of insulation will be high. The thermal efficiency in case of wet process is high, and the thermal efficiency in case of dry process is low. So thermal efficiency means heat output over heat input over heat output, heat output over input. In this efficiency we will compare how much heat we added into the system
एंड हाउ मच हीट इज लीविंग दिस सिस्टम। ठीक है, तो थर्मल एफिशिएंसी हम इस तरह से मेजर कर रहे होंगे आसान अल्फाज में कि सिस्टम में हीट एंटर कितनी की है और सिस्टम से हीट बाहर कितनी निकल गई है। ठीक है, सो बाय कंपेयरिंग दीज टू टर्म्स, हाउ मच हीट इज एडेड इन टू दिस सिस्टम एंड हाउ मच हीट इज लीविंग दिस सिस्टम, बिकॉज द मेन कॉस्ट ड्यूरिंग द ऑपरेशन इज ऑफ दिस हीट विच इज ऑब्टेन्ड बाय बर्निंग अ फ्यूल। सो इन अदर वर्ड्स, हाउ मच एफिशिएंटली वी हैड कंज्यूम द फ्यूल। ठीक है, सो दैट कैन बी मेजर्ड बाय कंपेयरिंग द टर्म्स ऑफ हाउ मच हीट इज एडेड इन टू द सिस्टम एंड हाउ मच हीट इज लीविंग द सिस्टम। सो सिंस फ्यू गैस लीव्स द वेट प्रोसेस एट ए टेम्परेचर स्लाइटली ग्रेटर देन 100 डिग्री सी इन वेट प्रोसेस and flue gas leaves the dry process at it at about 300 degrees C. So the temperature of the flue gas is showing ke how much heat is going out of the system. Since the temperature in wet process of flue gases is low and temperature of flue gases in case of dry process is high, so that means maximum amount of heat added is consumed within the process in case of wet process and maximum amount of heat in dry process is not consumed within the process. So by looking at the temperature of flue gas or gases, we can tell which process will have high efficiency or thermal efficiency. So the flue gas in wet process has lower temperature, so obviously the thermal efficiency of the process will be higher. The loss of raw material in the form of dust is low in water in wet process, and in dry process it's high, up to 1.5% material is lost in wet process and up to 15% material is lost in dry process. Why the loss is less in wet process? Because we have water. Whenever we will crush and grind a solid material, it will form or it will produce dust, very fine particles which can travel with air very easily. So since water is present in case of wet process, so as a result the dust will be entrapped within that water and it will not be able to go into the air very easily. So that's why the material lost or the dust production or formation is very low in wet process. Since water is not present in dry process, so material loss and dust pollution is very high. If some dust particles are leaving with flue gases from the system, then we will pass this flue gas through the particle catching process, usually termed as electrical precipitators or cyclone scrubbers. तो हम उस फ्लू गैस को पार्टिकल ट्रीटमेंट सेक्शन में से पास करते हैं जिसमें स्क्रबर हो सकते हैं, साइक्लोन हो सकते हैं, प्रेसिपिटेटर हो, और ये जो है ये इक्विपमेंट जो है वो डस्ट के पार्टिकल्स को कैच कर लेंगे और क्लीन फ्लू गैस को इन्वायरमेंट में भेजेंगे, और सेम टाइप ऑफ प्रोसेस हम ड्राई प्रोसेस में यूज़ करते हैं। हाँ, चूँकि डस्ट पोल्यूशन ड्राई प्रोसेस में ज़्यादा है, इसलिए इन इक्विपमेंट का साइज़ और कैपेसिटी ज़्यादा होगी ड्राई प्रोसेस में, और चूंकि डस्ट वेट प्रोसेस में कम प्रोड्यूस होती है इसलिए इक्विपमेंट का साइज और कैपेसिटी कम हो सकती है। द रिकवरी ऑफ हीट फ्रॉम फ्लू गैसेज इन केस ऑफ वेट प्रोसेस इज लेस एंड द रिकवरी ऑफ फ्लू हीट फ्रॉम फ्लू गैसेज इन केस ऑफ ड्राई प्रोसेस इज मोर। व्हाई? बिकॉज फ्लू गैसेज इन वेट प्रोसेस लीव्स एट अ लोअर टेम्परेचर एंड फ्लू गैसेज इन ड्राई प्रोसेस लीव्स एट अ हाई टेम्परेचर। सो वी कैन यूज, if the temperature of flue gas is low, it means it will have low energy content. If some gas has high temperature, it means it will have high energy content. So that is why, because of this high temperature of flue gas in dry process, the heat recovery is more in dry process from flue gas, and in case of wet process it is low.